हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सबके खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कल हम गए थे बहुत लग्जरी वेडिंग के अंदर, जहाँ पर हमने काफ़ी इंजॉय करा था। काफ़ी अच्छा अरेंजमेंट था यहाँ पर। थोड़ी गाइस वीडियो टेढ़ी बन गई थी, तो आप थोड़ा बहुत कोऑपरेट कर लेना हमारे साथ में। और ये रात को जब हम आ रहे थे तो मिस्टर जी को यहाँ पर बहुत अच्छी सब्ज़ी लग रही थी, तो उन्होंने रास्ते में से हमने सब्ज़ी भी खरीद ली थी। और मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा था माशाल्लाह, और बारिश भी काफ़ी हो रही थी। रोड पे भी आप देख सकते हैं किस तरीके का पानी भरा हुआ आएगा। ये देखिए कि